everybody. How are you all doing? A very, very warm good afternoon to each and everybody of you. How are you? Hello, and a very, very, very good afternoon. How are you? Welcome to another super cool, super awesome, and absolutely amazing session that we are going to take right now, right here. So we've already done chapter number one of the NCERT. Yes, everyone, good afternoon. Arbaaz Beg, class start ho gayi hai. We've already done chapter 1 of the NCERT. We are now moving on to chapter 2 of the NCERT, which is breathing and respiration, right? Hello, everybody. A very good afternoon to each one of you. How are you all? So we are going to do the second chapter from the NCERT textbook, which is human respiration, right? And in the next class, I'm going to focus on the MCQs, right, everybody? In the next class, I'm going to focus on the MCQs. Hello. Should we start? Is it, Aniket? Thank you so much. Thank you. Should we start? Any doubts? Anything that you've not been able to understand? Yes, chaliye. Shuru kare class. Okay. Biological classification bhi zarur karwai jayegi. One more thing. You have a lot of doubts in biological classification. Kal, tomorrow, I'm taking a webinar on biological classification. Just for your information, right? Just for your information. Tomorrow, on our Vedantu platform, I'm aur zyada classes badha denge, right? Digestive ke MCQs aapko parson ki class mein karwaye jayenge. Kal namaste. Tomorrow I'm going to take a webinar on biological classification. So kal ek special Vedantu webinar hai, aur wo Vedantu webinar hai on biological classification. Ye webinar hai 9 pm to 10 pm. Please register yourself. If you register yourself, you will be able to do it, right? I will show you, Pratiksha. Yes? Is that clear? Done? Okay. Aaj ko aapko notes mil jayenge. You can register this. You can call up vedantu.com. Take the phone number. Call them up. And register yourself. We are going to do biological classification in detail. Done? Yes? यहां भी करवाया जाएगा, बट अगर आपने करना है तो आप वहां भी कर सकते हैं. चलो, ओके. जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, वी विल डू सम एक्स्ट्रा स्लाइड्स ऑन डाइजेस्टिव सिस्टम फ्राइडे सैटरडे संडे को. अगली बार हम एमसीक्यूज करेंगे. वेबिनार मतलब इट्स लाइक अ मास्टर क्लास, राइट? इट्स लाइक अ क्लास. डन एवरीबडी? डाइजेस्टिव का टेस्ट इस संडे को लिया जाएगा. Yes, it's a master class on biological classification. I'm very fine. Let's start. Tests aapka Sunday ko liya jayega aur agli class mein aapko, you know, MCQs karwaye jayenge. Next class, we are going to do the MCQs, right? The webinar is of biological classification. Main aapko har webinar ke baare mein batati rahungi. Is that clear? Chalo. Okay, respiratory organs. Yes, let's start with respiratory system and respiratory organs. Respiration do type ki hoti hai. When you inhale and you exhale air, that's called external respiration. When you inhale and you exhale air, that's called external respiration. But jab aapke cell ke andar oxygen jata hai aur wo cell us oxygen ko use karke ATP banata hai, use hum internal respiration kehte hain, right? Bataya jayega test kaisa dena hai. Abhi class pe dhyan do. सब कुछ बताया जाएगा. थैंक यू निदैया. चलिए, मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग वेरी अमंग डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ एनिमल्स डिपेंडिंग मेनली ऑन देयर हैबिटेट्स. कई लोग पानी में रिस्पायर करते हैं, कई लोग लैंड पे रिस्पायर करते हैं. एंड लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, जैसे जैसे ऑर्गेनिजम्स डेवलप होते रहते हैं, उनको ज्यादा ज्यादा ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है, राइट? So as organisms keep on developing, they require more and more oxygen. Lower invertebrates like sponges, porifera,
sealant rates, flat worms, exchange oxygen with carbon dioxide by simple diffusion. This can come as a MCQ question. क्योंकि टेप वॉर्म वगैरह जो भी है वो अपनी बॉडी सरफेस से रेस्पिरेशन करते हैं. ये एनिमेलिया का एमसीक्यू क्वेश्चन बन सकता है. राइट, ओवर द एंटायर बॉडी सरफेस, बॉडी सरफेस पे एमसीक्यू क्वेश्चन स्पेशली टेप वॉर्म पर आ सकता है. टीनिया सोलियम, टीनिया सैजिनेटा, डायरेक्ट एमसीक्यू क्वेश्चन आ सकता है. Earthworms use their moist cuticle. Earthworms आपको पता है हमेशा moist soil पे रहते हैं. Cuticle जो है वो उनकी covering होती है. Skin की जो बाहर की covering होती है उसको cuticle कहते हैं. वो उससे respire करते हैं. Insects have a network of tubes. ये सारा कुछ मैं detail में animal kingdom में पढ़ाऊंगी. गोलू जायसवाल जी जरूर शुरू हो जाएगा plant फिजियोलॉजी अगली क्लास से, ठीक है ना. सो जो इंसेक्ट्स होते हैं, अगर मान लो ये इंसेक्ट है, इंसेक्ट के पास ट्रेकियल ट्यूब्स होती हैं, ठीक है, यहाँ ट्रेकियल ट्यूब्स होती है. तो इंसेक्ट्स जो है वो ट्रेकियल ओपनिंग से रेस्पिरेशन करते हैं. ये भी एमसीक्यू में आ सकता है. ट्रेकियल ट्यूब्स ऑल्सो कैन बी अ एमसीक्यू क्वेश्चन टू ट्रांसपोर्ट एटमोस्फेरिक एयर विद इन द बॉडी. स्पेशल वैस्कुलराइज्ड स्ट्रक्चर्स होते हैं गिल्स. ब्रांच रेस्पिरेशन आर यूज्ड बाय मोस्ट ऑफ द एक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स एंड मॉलस्क्स. राइट, स्नेल्स वगैरह उनके पास क्या होंगे, गिल्स. राइट, क्यूटेनियस रेस्पिरेशन इज थ्रू द स्किन. ट्रेकियरी सिस्टम इज विद द हेल्प ऑफ ट्रेकियल ट्यूब्स. राइट, एंड लंग्स. पल्मोनरी का मतलब लंग्स होता है. सो लंग्स एंड दिस पल्मोनरी रेस्पिरेशन आर यूज्ड बाय टेरेस्ट्रियल फॉर्म्स, मींस द लैंड फॉर्म्स इंक्लूडिंग मैमल्स. अमंग वर्टिब्रेट्स फिशेस यूज गिल्स, वेयर एज एम्फीबियंस रेप्टाइल्स बर्ड्स एंड मैमल्स रेस्पायर विद द हेल्प ऑफ लंग्स. बर्ड्स ऑल्सो हैव लंग्स विद एयर सैक्स. राइट, animals like frogs can respire through the moist skin, cutaneous respiration also. Yes, any doubts? Any doubts? बच्चे हिंदी में ही तो है, right? जो इंग्लिश में है वो तो वैसे के वैसे ही समझाना पड़ेगा. Yes, बिल्कुल ब्रॉड पढ़ाया जाएगा गोलू जी. चलिए अभी क्लास पे ध्यान दीजिए, मैं कमेंट्स नहीं पढ़ रही हूं आज की क्लास में. लास्ट के 5 मिनट में मैं वेट करूंगी. राइट, इज दैट क्लियर योगिता? दे कैन नॉट हैव इट बिकॉज एयर वॉटर के अंदर अवेलेबल है, फ्री एयर अवेलेबल नहीं है. ठीक है, ओके, नो भास्कर बैनर्जी. चलिए लेट्स स्टार्ट. एनी डाउट्स इन दिस स्लाइड? आगे बढ़ते मैं आऊंगी जब मैं बर्ड्स कराऊंगी गुरदीप, तो मैं एयर सैक्स पे आऊंगी. इज दैट क्लियर? लेट्स मूव अहेड. बच्चों मैं आपके कुछ सिंपल डाउट्स में बता देती हूँ. देखो आप लोग कम से कम 1000 बार एक सवाल पूछते हो. सवाल नंबर 1, पीडीएफ आपको अवेलेबल कर दिया जाएगा. राइट, वैसे भी ये नोट्स तो जो एनसीईआरटी के ही है. राइट, नोट्स किसके है? एनसीईआरटी के. एनसीईआरटी तो वैसे ही आपके पास है. पॉइंट नंबर 1. पॉइंट नंबर 2, तो आप एनसीईआरटी पे मार्क कर लीजिए. राइट, आपका जो टेस्ट होगा वो अनाउंस कर दिया जाएगा टाइम रहते ही. राइट, और टेस्ट यूजुअली कब होगा? आपके वीकेंड पे होगा. राइट एवरीबडी, वेरी इंपॉर्टेंट. पॉइंट नंबर 3, जल्द ही प्लांट फिजियोलॉजी स्टार्ट की जाएगी. यस, ये आपके बार बार के डाउट्स आ रहे हैं. और पॉइंट नंबर 4, इस वेबिनार के लिए जो कल होने वाला है, कल आपका बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन पे एक बहुत इंपॉर्टेंट वेबिनार होने वाला है. वेबिनार जो है वो हमारी मास्टर क्लास होती है जो वेव प्लेटफॉर्म पे ली जाती है, यूट्यूब पे नहीं ली जाती है. तो इसको आप देख सकते हो, इट्स गोइंग टू बी वेरी वेरी बेनिफिशियल. ठीक है, चलो तो अब आगे बढ़ते हैं. एनी डाउट्स? तो ये देखिए, ये जो पार्ट्स हैं ये लेबलिंग के लिए आप वैसे भी आ सकते हैं, ये आपको पता है, पता होना चाहिए. सो यू हैव द नोज, द माउथ, देन फाइनली द ट्रेकिया और द विंड पाइप. इट बाइफर्केट्स इनटू द ब्रोंकाई. राइट, इट्स गोइंग टू गो इनटू द ब्रोंकियल ट्री. प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल. राइट, दिस इज द डायाफ्राम. डायाफ्राम और इंटरकोस्टल मसल्स जो है, तो डायाफ्राम और इंटरकोस्टल मसल्स मिलकर इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन में मदद करती है.
लेट्स लुक एट ऑल ऑफ दिस इन मोर डिटेल. डन. देखिए ज्यादा डिटेल में, शुड वी लुक एट ऑल ऑफ दिस इन मोर डिटेल. चलिए लेट्स मूव अहेड. राइट. और बीच बीच में आपकी खूब सारी एक्स्ट्रा क्लासेस ली जाएंगी. ओके चलो. ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम. सो लेट अस मूव टू द ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम. हमारे पास अ पेयर ऑफ एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल्स हैं. राइट. तो यू हैव नॉस्ट्रिल्स, एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल्स जो बाहर की तरफ खुलती हैं, ओपनिंग आउट अबव द अपर लिप्स. इट लीड्स टू अ चेंबर. ये जो चेंबर है, ये चेंबर क्या कहलाता है? नेजल चेंबर. क्या कहलाता है? नेजल चेंबर. और वो फाइनली आगे किस में जा रहा है? नेजल पैसेज में. राइट. नाउ द नेजल चेंबर ओपन्स इनटू द फैरिंग्स. राइट. ये नेजल चेंबर किस में ओपन होगा? नेजो फैरिंग्स में. किस में ओपन होगा? नेजो फैरिंग्स में. Is that clear? So it opens into the pharynx, a portion of which is the common passage for food and air. ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ. मैं इसको लिखकर बताना चाहती हूँ. Please pay attention. Yes. Thank you, positivity and motivation. मैं आपको ये पहले भी बता चुकी हूँ. तो यही तो लिखा है. Right, everybody. Lips के ऊपर आपका nasal passage. ये होगा आपका nasopharynx. Right. ये होता है आपका ओरोफैरिंग्स. राइट. और लैरिंग्स वाला होता है आपका लैरिंगोफैरिंग्स. पी लिख देते हैं. तो बच्चों जो ये एरिया है, ये कॉमन एरिया होता है. कॉमन एरिया बिटवीन दिस एंड द फूड. राइट. सो फैरिंग्स इज काइंड ऑफ अ कॉमन एरिया बिटवीन द एयर एंड द फूड. राइट. इज दैट क्लियर? चलिए लेट अस मूव अहेड. ओके. नाउ यू कैन आस्क योर डाउट्स इन द कमेंट सेक्शन. राइट. लाइक एम्ब्रियोनिक लेयर ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम, ऑल दिस. ये जितने भी हैं आपके डाउट्स, आप कमेंट सेक्शन पे पूछिए. आई एम गोइंग टू, यस थैंक यू, आई एम गोइंग टू रिप्लाई दैट. बाय द वे, आई एम अ आर्टिस्ट. आई हैव सोल्ड माय पेंटिंग्स. मैं पेंटिंग्स बनाती थी. मेरी वेबसाइट थी किसी ज़माने में जब टाइम था. एंड आई इज़ टू कम, आई इज़ टू यू नो पेंट एंड सेल माई पेंटिंग्स. किसी दिन अगर टाइम होगा, आई विल शो यू माई पेंटिंग्स ऑनलाइन. येस. अगर आप लोग मुझे वैसे भी फेसबुक, इंस्टाग्राम वगैरह पे फॉलो करते, यू वुड नो आई पेंट. येस. सो थैंक यू सो मच फॉर अप्रिशिएटिंग. ये तो दिस इज हार्डली एनीथिंग, दिस इज जस्ट अ पेन. राइट एवरीबडी, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू. आई पेंट, आई हैव सोल्ड माई पेंटिंग, सो आई कैन बी कॉल्ड अ प्रोफेशनल आर्टिस्ट. थैंक यू, थैंक यू यू गाइज For all your love. चलिए राइट. तो चलिए आगे बढ़ते पहले. ओके वन सेकेंड, हम कहां थे? यस. सो वी हैव अ पेयर ऑफ एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल्स. हमें पता है एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल्स कहां पे जाते हैं. एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल्स जो है वो लिप्स के ऊपर होते हैं, वो फैरिंग्स में जाते हैं. हम सबको पता है फैरिंग्स जो है वो एक कॉमन पैसेज है. राइट. क्या है? एक कॉमन पैसेज है. ठीक है. ओके. That was one of my hobbies. Thank you. You've been so sweet. That's one of my hobbies. My latest hobby is bird watching. So I've tried to get into probably nature, conservation, ecology. So yeah, this is enough for AIIMS. Yes, agar hum wapas, we're coming back to the topic. Har topic ke baad quiz rakha jayega. Uzma, aaj thoda sa padh lete hain. थोड़ा सा पढ़ लेते हैं. यस. ऑर्निथोलॉजी. एग्जैक्टली. सो इफ यू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम, इफ यू फॉलो मी ऑन फेसबुक, यू वुड नो आई हैव कैप्चर्ड सो मेनी बर्ड्स. आई हैव रिटन अबाउट देम. सम इंडेंजर्ड बर्ड्स, सम इंडेंजर्ड प्लांट्स, सम इंडेंजर्ड एनिमल्स. यस, दैट्स माय लेटेस्ट हॉबी. सो पेंटिंग हैज टेकन अ बैक फुट. चलिए आइए. राइट. देखो बच्चों, एक चीज मैं आपको और बता देती हूँ. यहां पर रुकिए एक सेकेंड, जस्ट वन सेकेंड. आपको सीट लाना, Your seat is our aim. Yes. Okay. तो आप लोगों का टेस्ट लिया जाएगा, आपको क्लास में जितना करवाया जाएगा प्लस एक्स्ट्रा भी करवाया जाएगा. एंड दिस इज इनफ, दिस इज इनफ. राइट. हमारे पास कुछ मॉड्यूलर क्लासेस भी होती हैं. तो आप लोगों को जो टॉपिक्स मुश्किल लगते हैं, आप मॉड्यूलर क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो. मतलब हम आपका पूरा ध्यान रखेंगे. यस. और यही टाइम है पढ़ाई का. चलिए ध्यान दीजिए. मतलब ये मत बार बार पूछो इनफ है, इनफ है, इनफ है, इनफ है. इनफ है, इसीलिए करवाया जा रहा है.
It is enough. Yes? So please pay attention. Okay? चलो ओके यस सो ये हमने कर लिया. जब हम स्वॉलो करते हैं, ये कल हमने क्वेश्चन किया था. कब हमने क्वेश्चन किया था? देखिए कल की क्लास में जो पहली क्लास थी, वी हैव डन अ क्वेश्चन दैट ड्यूरिंग स्वॉलोइंग ग्लॉटिस कैन बी कवर्ड बाय अ थिन कार्टिलेजिनस फ्लैप कॉल्ड एपिग्लॉटिस. सो ये एपिग्लॉटिस एक फ्लैप है. ये फ्लैप जो है वो कवर कर देगा किसको? ट्रेकिया को. क्यों कवर करेगा? क्वेश्चन मार्क. क्यों कवर करेगा? सो दैट फूड शुड नॉट एंटर द ट्रेकिया. फूड ट्रेकिया में नहीं जाना चाहिए. इज दैट क्लियर? दैट्स अ फ्लैप एंड दैट फ्लैप कवर्स द विंड पाइप और द ट्रेकिया टू अवॉइड फूड एंट्री, टू प्रिवेंट द एंट्री ऑफ फूड इन टू द लैरिंग्स. एमसीक्यू क्वेश्चन है, बहुत बार आया हुआ है. ये ट्रेकिया है आपका. ट्रेकिया जो है वो इन रिंग्स का बना है. ये कार्टिलेजनस रिंग्स है. ये कंप्लीट रिंग नहीं है, ये इनकम्प्लीट रिंग है. ये सी शेप्ड इनकम्प्लीट रिंग है. सी शेप्ड इनकम्प्लीट रिंग, राइट? सो ट्रेकिया इज अ स्ट्रेट ट्यूब, सीधी ट्यूब होती है, एक्सटेंडिंग अप टू द मिड थोरैसिक कैविटी, थोरैक्स के बीच तक एक्सटेंड करती है. इनकम्प्लीट रिंग्स होती है. ये एमसीक्यू में आ सकता है, स्पेशली एम्स के एमसीक्यू में आ सकता है. सो फिफ्थ थोरैसिक वर्टिब्रा, T5 के लेवल पे, फिफ्थ थोरैसिक वर्टिब्रा पे ट्रेकिया जो है वो ब्रांच हो जाएगा इनटू द राइट ब्रोंकाई जो राइट लंग में जाएगा और लेफ्ट ब्रोंकाई जो लेफ्ट लंग में जाएगा. ट्रेकिया की कवरिंग को एपिग्लॉटिस कहते हैं ताकि फूड ट्रेकिया या विंड पाइप में एंटर ना करे. T5 के लेवल पर वो ब्रांच हो जाएगा इनटू द राइट एंड द लेफ्ट ब्रोंकाई व्हिच एंटर द लंग्स, राइट? चलिए, ईच ब्रोंकाई अंडरगोज रिपीटेटिव डिविजन्स. दिखाई दे रहा है आपको ये क्या है? यस, दीज आर द ब्रोंकाई. तो हर एक ब्रोंकाई बार बार जाकर डिवाइड करेगा. ये ट्रेकिया आ रहा था, सो ट्रेकिया इधर मुड़ गया. ये हो गया आपका लेफ्ट ब्रोंकाई, ये हो गया आपका राइट ब्रोंकाई. इज दैट क्लियर? सो इट डिवाइड्स इनटू द लेफ्ट एंड द राइट ब्रोंकाई. यस, ईच ब्रोंकाई, हर एक ब्रोंकाई रिपीटेटेड डिविजन करेगा. सबसे पहले होगा प्राइमरी ब्रोंकाई, प्राइमरी से बनेगा सेकेंडरी, सेकेंडरी से बनेगा टर्शरी, राइट? और टर्शरी ब्रोंकाई बनेगा ब्रोंकियोल्स में. किसमें कन्वर्ट होगा? ब्रोंकियोल्स. ये ब्रोंकियोल्स बहुत पतले होते हैं. फाइनली छोटे छोटे लास्ट ब्रोंकियोल बन जाएंगे जिनको हम टर्मिनल ब्रोंकियोल कहेंगे. क्या कहेंगे? टर्मिनल ब्रोंकियोल. ये टर्मिनल ब्रोंकियोल किसमें कन्वर्ट हो रहे हैं? एमसीक्यू में आ सकता है. टर्मिनल ब्रोंकियोल किसमें कन्वर्ट हो रहे हैं? यस, वेरी गुड कुमार आशीष, वेरी गुड, वेल आंसर्ड. किसमें कन्वर्ट हो रहा है? ये है आपका टर्मिनल ब्रोंकियोल. ये तो ये क्या लिख लेते हैं? टर्मिनल ब्रोंकियोल. टर्मिनल ब्रोंकियोल एक सैक बन रहा है. उस सैक का नाम क्या है? एल्वियोलाई. क्या नाम है उस सैक का? एल्वियोलाई, राइट? सो द ट्रेकिया, सबसे पहले ट्रेकिया, वन प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी ब्रोंकाई, इनिशियल ब्रोंकियोल्स आर सपोर्टेड बाय इनकम्प्लीट कार्टिलेजनस रिंग्स, ताकि ये थोड़ा एक्सपैंड. कार्टिलेज रिंग ऐसी नहीं होगी. विल इट बी राउंड? विल इट बी राउंड लाइक दिस? नो, ऐसी होगी, ऐसी. यस, इज दैट क्लियर? इज दैट क्लियर? इनकम्प्लीट डाइजेशन वी विल डिस्कस द रिमेनिंग पार्ट इन द फॉर्म ऑफ एमसीक्यूज. इट्स वेरी सिंपल, यू कैन डू इट ऑन योर ओन. यस, चलिए. सो ईच टर्मिनल ब्रोंकियोल, हर एक एंड का ब्रोंकियोल, ईच टर्मिनल ब्रोंकियोल, एंड ब्रोंकियोल गिव्स राइज टू अ नंबर ऑफ वेरी थिन इरेगुलर वॉल्ड वैस्कुलराइज्ड, का मतलब जिसके आसपास ब्लड वेसल है, नेटवर्क ऑफ ब्रोंकाई जिस जो एंड हो रहा है एल्वियोलाई में. आपको दिख रहा है ये? कैन यू सी? कैसे? पहला आपको इलास्टिक फाइबर दिख रहे हैं, दैट मींस जो टर्मिनल ब्रोंकियोल है वो ऐसा कर सकता है. सी, एल्वियोलाई ऐसा कर सकता है. कैन यू सी दैट कॉन्ट्रैक्ट एक्सपैंड? यस. उसके बाद वेन है और आर्टरी है, राइट?
पल्मोनरी वेन क्या लेकर आती है? पल्मोनरी वेन क्या लेकर आती है? पल्मोनरी वेन क्या लेकर आती है? व्हाट डज द पल्मोनरी वेन ब्रिंग? बताइए. पल्मोनर बहुत थिन होता है एल्वियोलाई. पल्मोनरी वेन क्या लेकर आती है? पहले मुझे ब्लड तो लाएगी, साथ में क्या लाएगी? पल्मोनरी वेन है वो. पल्मोनरी वेन, यस. और पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी, वेरी गुड. सो पल्मोनरी आर्टरी इज द ओनली वन विच इज ब्रिंगिंग डीऑक्सीजनेटेड ब्लड एंड पल्मोनरी वेन टेक्स टू द हार्ट ऑक्सीजनेटेड ब्लड. ये सबको पता है. तो मतलब अगर मैं आपको अच्छे से समझाऊं, एक ब्लैंक पेज पे चलते हैं, देखते हैं. यस, अब देखिए आप. राइट एवरीबॉडी, ध्यान से देखो. सो दिस, लेट्स मेक द हार्ट. राइट, ओके. सो दिस इज गोइंग टू बी योर सुपीरियर वीना केवा, इंफीरियर वीना केवा. दे ब्रिंग डीऑक्सीजनेटेड ब्लड. This is your right atrium. Blood enters the left atrium. It goes through the pulmonary artery. It is the deoxygenated blood. It is going to the lungs. Where is it going? Lungs. Right? I repeat. So this is the right side of the heart. Right? It is the right side of the heart. Superior vena cava, inferior vena cava bring deoxygenated blood. Which blood are they bringing? Deoxygenated blood, which goes from the right atrium to the left atrium. From the left atrium, deoxygenated blood is going to the lungs. Aur lungs mein wo kahan ja raha hai? Alveoli. कहाँ चला गया? एल्वियोलाई. एल्वियोलाई जो है उसकी मेम्ब्रेन सिंगल होती है, सिंगल एपिथीलियम या एंडोथीलियम, ताकि एक्सचेंज हो सके. क्या हो सके? एक्सचेंज. तो ये आया आपका लंग का ब्लड. राइट, ये डीऑक्सीजनेटेड है. और जब ये यहां से पास होगा, जब ये यहां से पास होगा, ये क्या बन जाएगा? ऑक्सीजनेटेड. तो एल्वियोलाई में क्या हुआ? CO2 बाहर गया, O2 अंदर आया. राइट, और ब्लड में चला गया O2. डन एवरीबॉडी, इज दैट क्लियर? स्क्वामोस एंडोथीलियम, इट इज एंडोथीलियम. यस एवरीबॉडी. तो अब ये ऑक्सीजनेटेड जो ब्लड है, ये कहां चला गया? पल्मोनरी वेन. कहां ले गए इसको? लेफ्ट एट्रियम. लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल, और वहां से एओर्टा के थ्रू कहां जाएगा? बॉडी. सो दिस एक्सचेंज, राइट आंचल दुबे, मुझे क्वेश्चन ही नहीं मिला है. दिस एक्सचेंज इज हैपनिंग थ्रू द एल्वियोलाई. एल्वियोलाई के मेम्ब्रेन को क्या कहते हैं? स्क्वामोस एंडोथीलियम. क्या कहते हैं मेम्ब्रेन को? स्क्वामोस एंडोथीलियम. एनी डाउट्स? स्क्वामोस एंडोथीलियम इज द मेम्ब्रेन. क्या है स्क्वामोस एंडोथीलियम? इट इज द मेम्ब्रेन ऑफ द एल्वियोलाई. Any doubts? Right? If I have to repeat it, a deoxygenated blood enters the right atrium, right atrium to left, right ventricle, right? Right atrium to right ventricle. Right ventricle से deoxygenated blood जा रहा है lungs पे. Lungs पे deoxygenated blood को oxygen मिल रहा है. ऑक्सीजन मिलकर वो जा रहा है लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल और बॉडी में. सो वेयर इज द एक्सचेंज टेकिंग प्लेस गाइस? वेयर इज द एक्सचेंज टेकिंग प्लेस? यस, द एक्सचेंज इज टेकिंग प्लेस इन द एल्वियोलाई. इसीलिए एल्वियोलाई को एक्सचेंज करना है. इस एल्वियोलाई को क्या करना है? इस एल्वियोलाई को एक्सचेंज करना है. और क्योंकि एल्वियोलाई को एक्सचेंज करना है, इसीलिए उसकी एपिथीलियम या एंडोथीलियम को बहुत थिन होना है, ताकि ऑक्सीजन बाहर जा सके और CO2 वापस आ सके. राइट, एल्वियोलाई की दो चीजें होनी चाहिए. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. राइट, अनुराधा हो जाएगा, डोंट वरी. एल्वियोलाई की दो चीजें होनी चाहिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. एक तो एल्वियोलाई का सरफेस एरिया बहुत ज्यादा होना चाहिए, इसीलिए मिलियंस ऑफ एल्वियोलाई होते हैं. सरफेस एरिया ज्यादा होगा, वेरी गुड सोनम कटियार, लेसिथिन एक सरफेक्टेंट होता है. राइट, सरफेस एरिया बहुत ज्यादा होना चाहिए ताकि एक्सचेंज ज्यादा हो सके. और सेकेंड, एल्वियोलाई को एक्सचेंज करने के लिए क्या होना चाहिए? कम ऑन, यस, थिन कवरिंग.
कवरिंग जो है वो बहुत ज्यादा थिन होनी चाहिए. क्या होनी चाहिए? बहुत थिन. डन. चलिए आगे बढ़े. ओके, तो हमने ये पूरा कर लिया. डबल लेड. यस. लंग्स के ऊपर, लंग्स की जो कवरिंग होती है, लंग्स के ऊपर प्लूरल मेम्ब्रेन होती है. प्लूरल मेम्ब्रेन लंग्स की कवरिंग होती है, और लंग्स की कवरिंग जो प्लूरल मेम्ब्रेन होती है उसके बीच में एक स्पेस होती है, और उस स्पेस का नाम होता है प्लूरल स्पेस, जिस स्पेस के अंदर प्लूरल फ्लूइड होता है. राइट. तो अगर मैं लंग्स बनाऊं, सपोज दिस इज अ लंग, राइट, तो जो लंग है इसकी कवरिंग है, ये एक कवरिंग और ये दूसरी कवरिंग. कैन यू सी टू कवरिंग्स ऑफ द लंग्स? राइट. सो ये लंग है. दिस कैन बी द इनर कवरिंग एंड दिस विल बी द आउटर कवरिंग. द कवरिंग इज कॉल्ड द प्लूरल कवरिंग. विच कवरिंग? प्लूरल. डन. इज राइट. क्या अंदर वाली होगी विसरल प्लूरा, बाहर वाली होगी पेराइटल प्लूरा. सो दिस विल बी द विसरल प्लूरा, दिस विल बी द पेराइटल प्लूरा, और बीच की स्पेस को कहेंगे प्लूरल स्पेस. क्या कहेंगे? प्लूरल स्पेस. प्लूरल स्पेस में होगा प्लूरल फ्लूइड, और प्लूरल फ्लूइड फ्रिक्शन डिक्रीज करेगा. राइट. क्या करेगा? व्हाट इज द फंक्शन ऑफ प्लूरल फ्लूइड? टू डिक्रीज द फ्रिक्शन. राइट. विसरल इज इनर एंड पेराइटल इज आउटर. राइट. इजी वे टू रिमेंबर इट, ऑर्गन्स आर कॉल्ड एज विसरा. ऑर्गन इज कॉल्ड एज विसरा. तो इनर क्या होगा? ऑर्गन के पास वाला क्या होगा? विसरल. और बाहर वाला क्या होगा? पेराइटल. प्लूरल स्पेस में क्या होगा? प्लूरल फ्लूइड. और प्लूरल फ्लूइड क्या करता है? फ्रिक्शन डिक्रीज करता है. राइट एवरीबॉडी. चलिए लेट अस नाउ मूव अहेड. राइट. द आउटर प्लूरल मेम्ब्रेन इज इन क्लोज कॉन्टैक्ट विद द थोरैसिक लाइनिंग. थोरैक्स क्या है? व्हाट इज द थोरैक्स? थोरैक्स क्या है? थोरैक्स इज द चेस्ट कैविटी. राइट. थोरैक्स क्या है आपका? चेस्ट कैविटी. तो जो बाहर वाली मेम्ब्रेन होगी, आउटर मेम्ब्रेन, आउटर मेम्ब्रेन किसके साथ टच में होगी? थोरैक्स के साथ. सिंपल सी बात है. राइट. आउटर मेम्ब्रेन किसके साथ टच में होगी? थोरैक्स के साथ. राइट एवरीबॉडी. द आउटर प्लूरल मेम्ब्रेन इज इन क्लोज कॉन्टैक्ट विद द थोरैसिक लाइनिंग, वेयर इज द इनर प्लूरल मेम्ब्रेन इज इन कॉन्टैक्ट विद द लंग. इनर मेम्ब्रेन कौन है जो लंग के साथ कॉन्टैक्ट में है? विसरल प्लूरा. विसरल क्या है? इनर. वो किसके साथ टच में है? लंग्स के साथ. इज दैट क्लियर? डन. ओके. So now the part starting with the external nostrils up to the terminal bronchioles constitute the conducting part. Very very important. देखो मैं यही आपको समझाने वाली हूँ, बहुत important है बेटा. देखो, very important, pay attention please. Yes, please pay attention आनंद कुमार. Yes, ध्यान दीजिए. Okay, देखो बेटा, ये alveoli है. Alveoli जो है उसके पास blood आ रहा है, उसका सरफेस एरिया बहुत ज्यादा है. राइट. एल्वियोलाई के लिए के पास ब्लड आ रहा है. योर यस. तो वो बहुत ज्यादा उसके पास गैस एक्सचेंज हो रहा है. तो ये वाला पार्ट जो है ये तो गैस को एक्सचेंज कर रहा है. क्या कर रहा है? गैस को एक्सचेंज कर रहा है. यस गाइज, इफ यू लाइक द चैनल, इफ यू आर अंडरस्टैंडिंग एवरीथिंग, प्लीज प्रेस द लाइक बटन. यस. ओके. मैं आऊंगी वाई लेफ्ट एंड राइट आर डिफरेंट खान किलर. आप बार बार पूछेंगे तो मैं नहीं बताऊंगी. अभी ध्यान से सुनिए. यस. ओके आनंद, इफ यू हैव गॉट 578 मार्क्स इन नीट, प्लीज शेयर योर आंसर, योर रिजल्ट शीट विद अस. थैंक यू फीचर्ड वीडियोस. चलिए आइए. यस, चलिए आइए. ओके. सो नाउ यहां पे क्या नोज में कोई गैस एक्सचेंज हो रहा है? क्या ट्रेकिया में कोई गैस एक्सचेंज हो रहा है? क्या ब्रोंकाई में कोई गैस एक्सचेंज हो रहा है? क्या इनमें कोई भी गैस का एक्सचेंज हो रहा है?
क्या इनमें ब्लड आता है और गैस को एक्सचेंज करवाता है? बताओ, क्या इनमें ब्लड आता है और गैस को एक्सचेंज करवाता है? नहीं। तो इनमें ब्लड नहीं आता, गैस को एक्सचेंज नहीं करता, इसीलिए इन पार्ट्स को हम कंडक्टिंग पार्ट कहते हैं। जबकि जो एल्वियोलाई है ये वो अकेला पार्ट है जो गैस को एक्सचेंज करेगा, इसीलिए इस पार्ट को हम रेस्पिरेटरी पार्ट कहते हैं। कंडक्टिंग पार्ट एटमोस्फियर एयर को ट्रांसपोर्ट करता है, राइट? इसके अलावा ये क्या करता है? ये डस्ट पार्टिकल्स को ट्रैप करता है, क्योंकि इनके पास सीलिया और म्यूकस होता है। इसके पास सीलिया होता है और म्यूकस होता है, ये डस्ट पार्टिकल्स को ट्रैप करता है। इज दैट क्लियर? राइट, वेरी गुड सैयद अब्दुल्ला। इसको हम डेड स्पेस भी कहते हैं। बहुत बेहतरीन जवाब दिया है वहां आपने। यस, इसको हम, यहां गैस एक्सचेंज नहीं होता, इसलिए इसको हम डेड स्पेस भी कहते हैं। पर ये डस्ट पार्टिकल्स को ट्रैप करता है, ये एयर को मॉइस्ट बनाता है। एयर को मॉइस्ट बनाने के लिए इसको हम ह्यूमिडिफाई कहते हैं। ये एयर को ह्यूमिडिफाई करता है। क्या करता है? ह्यूमिडिफाई, राइट? एनीबडी? Okay. Now, this is a very, very important announcement, okay? This is a very, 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 very important announcement. Dil thaam ke baithiye. Pin drop silence in the class and dil thaam ke baithiye. Very, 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 very important announcement. Very raised to power infinity, important announcement. Done? डन। अगर आपको, अगर आपके 570 प्लस आए हैं और आप जेन्युइन केस हो, इन योर नीट, अगर आप केवीपीवाई स्कॉलर हो, आपके पास मार्कशीट होनी चाहिए। डन? यस। आपके पास, अगर आप एनटीएससी स्कॉलर हो, अगर ये है, शेयर योर मार्कशीट्स विद अस। आई हैव अ बिग अनाउंसमेंट फॉर यू। यस, I have a big announcement. We will take care of your full education for 1 year. Yes? अगर ये देखो, अगर नहीं है तो भी we are with you. But अगर आपके 570 plus आए हैं, आपकी नीट की मार्कशीट हो या KVPY क्लियर किया है या NTSC क्लियर किया है, प्लीज शेयर योर मार्कशीट विद अस। यस एवरीबडी। Anita, have you got 572? Siddhant, have you got 575? Share your mark sheet with us. Just attach your... Sonam, share your mark sheet with us. 501 aaye Sonam ke, share your mark sheet with us. Apsara, you share your mark sheet with us. Yes? We will help you. We'll take special classes for you. 529 aaye, no problem. Share your mark sheet with us. Vasundhara, share your mark sheet with us. Shikhar, share your mark sheet with your name and everything. Share it with us. Adapt Daily, have you got 530? Madhusmita Dash, have you got 590? If you've got 590, share your mark sheet with us. Okay, let me make it 500 plus. Share your mark sheets. I'll do something. Yes? Chaliye. Okay, so this we've done. Exchange is... Oxygen is taken inside the body, you know it, and CO2 is exhaled outside. Done? Any doubts still here? Any doubts still here? Chaliye. Now let's come specifically to the human respiratory system. Chaliye. Let's come specifically to the human. Can you see the rib cage? Can you all see this rib cage? Yes? Can you all see this rib cage? Right?
चलिए आइए. नाउ दिस इज कॉल्ड द क्लेविकल. क्या कहते हैं इसको? क्लेविकल, राइट. इसको कहते हैं स्टर्नम, इसको कहते हैं, यू सी दिस शेप, यू सी दिस शेप एट द बॉटम, आई हैव मेड इट, यू सी दैट शेप एट द बॉटम, लेट मी यूज अ ब्लैक कलर्ड पेन. यू सी दिस शेप हियर, दिस इज कॉल्ड द मैन्यूब्रियम. क्या कहते हैं इसको? मैन्यूब्रियम स्टर्नाई. क्या कहते हैं? मैन्यूब्रियम स्टर्नाई. यस, इज दैट क्लियर? राइट. इसका जो टिप है, ये दिख रहा है कितना पॉइंटेड है, मैं रेड कलर से कर रही हूं, देखो वी शेप नॉच बना रहा है. इसका टिप बहुत, यस, व्हाट द पाइनएप्पल, इट्स कॉल्ड द ज़िफॉइड प्रोसेस. व्हाट इज इट कॉल्ड? ज़िफॉइड प्रोसेस. कैन यू सी द डायफ्राम? डायफ्राम दिख रहा है कैसा डोम शेप्ड है, देखो कैसा उठा हुआ है. कैन यू सी द डायफ्राम? डोम शेप्ड, रिजन अप, राइट. Okay, so let's now come to the lungs. The lungs are very soft. They need to be protected. Lungs बहुत soft है, soft tissue की बनी होती है, उनको protect करके रखना होता है. Diaphragm dome shaped होता है. Xiphoid process is this notch. You see this? This pointed part of the sternum, where the sternum ends, it's very pointed. It's called the ज़िफ़ॉइड प्रोसेस. एनी डाउट्स? राइट. अब लंग्स जो है वो बहुत सॉफ्ट होती है, इसलिए उनको प्रोटेक्ट करके रखना होता है. तो उनको जब प्रोटेक्ट करके रखना होता है, दैट इज वाई दे आर इन द थोरैसिक केज. दैट थोरैसिक केज इज मेड अप ऑफ रिब्स. किसका बना होता है थोरैसिक केज? इट्स मेड अप ऑफ रिब्स, राइट. इज दैट क्लियर? ओके. सबसे पहले यह जरूरी है कि जो रिब्स, जो लंग्स होती हैं, वो एक एयर टाइट चेंबर में होती हैं. द थोरैसिक चेंबर इज फॉर्म डॉर्सली बाय द वर्टिब्रल कॉलम, राइट. देखो थोरैसिक चेंबर कैसे बना है, पीछे की तरफ क्या है, पीछे की तरफ क्या है, पीछे की तरफ, इट्स अ हाउस फॉर द लंग्स. मतलब देखो, अगर ये लंग है, मान लो ये लंग है, तो मुझे इस लंग को चारों तरफ से कवर करके रखना है, ऐसे चारों तरफ से कवर करके. पीछे की तरफ कौन है? ये कौन है जो पीछे की तरफ है? ये है आपका वर्टिब्रल कॉलम, राइट. सामने की तरफ कौन है? वेंट्रली. ये कौन है? तो वर्टिब्रल कॉलम हो गया बिहाइंड. यहां लिख लेते हैं, वर्टिब्रल कॉलम क्या हो गया? बैक साइड पे. स्टर्नम कहां हो गया? स्टर्नम कहां आ गया? फ्रंट साइड पे, राइट. वर्टिब्रल कॉलम और द स्पाइन इज एट द बैक and the sternum is on the front. और साइड, laterally का मतलब है साइड. साइड में कौन आ गया? ribs, right? और नीचे की तरफ किसने protect कर दिया? diaphragm ने. so पीछे आ गया आपका vertebral column, सामने आ गया sternum, sides में आ गया आपका rib cage, और नीचे से कौन आ गया? diaphragm, right everybody? any doubts? Right? Okay. The anatomical setup of lungs and thorax is such that any change in the volume of the thoracic cavity. ये मैं आपको समझाना चाहती हूँ. देखिए, when you're respiring, air should go inside the lungs. So your diaphragm moves down. Please pay attention. When you are respiring, जब आपने सांस अंदर लेना है, तो your diaphragm goes down, your lungs come out. Therefore एयर गोज इन, बिकॉज लंग्स की वॉल्यूम बढ़ती है और प्रेशर कम हो जाता है. यस एवरीबडी, राइट. बच्चों, आप लोग इतना पीडीएफ मांग रहे हो, ये सारा तो एनसीईआरटी में है. यस, यस एवरीबडी. चलिए, ओके. सो द एनाटॉमिकल सेटअप ऑफ लंग्स इन द थोरैक्स इज सच दैट एनी चेंज इन द वॉल्यूम ऑफ द थोरैसिक कैविटी will be reflected in the lungs. देखो इतना सिंपल है, मैं लिख के बताती हूं आपको. अगर वॉल्यूम इंक्रीज होगा, प्रेशर डिक्रीज होगा, और एयर फ्रॉम एटमॉस्फेयर विल एंटर द लंग्स. सिंपल.
अगर वॉल्यूम इंक्रीज होगा लंग्स का, यस वॉल्यूम इंक्रीज, तो प्रेशर क्या किया हमने, डिक्रीज. उल्टा करो अभी, अगर आपका वॉल्यूम आप कर दो डिक्रीज तो प्रेशर हो जाएगा इंक्रीज. सिंपल सी बात है, बहुत वॉल्यूम को डिक्रीज कर दो प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा और एयर विल मूव आउट. इज दैट क्लियर? इज दैट क्लियर? एनी डाउट्स? ओके, चलिए लेट अस मूव अहेड. ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम. सो ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम के रेस्पिरेशन के ये सारे प्रोसेसेस हैं, इन स्टेप्स को हम फॉलो करते हैं. ब्रीदिंग और पल्मोनरी वेंटिलेशन बाय विच. पल्मोनरी वेंटिलेशन क्या है? एयर इज कमिंग इन एंड आउट ऑफ लंग्स. डन? डन? यस, बिल्कुल आप लोग सही आंसर कर रहे हो. बाय विच एटमोस्फेरिक एयर इज ड्रॉन इन एंड कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है, जो टॉक्सिक कार्बन डाइऑक्साइड है, इसको आई एम गोइंग टू थ्रो आउट. डिफ्यूजन ऑफ गैसेस, O2 एंड CO2. डिफ्यूजन कहां हो रहा है? एल्वियोलाई में. O2 कहां और CO2 कहां डिफ्यूज कर रहा है? एल्वियोलाई में. इसीलिए तो मैंने आपको दो चीजें बताई थी. क्या दो चीजें बताई थी मैंने एल्वियोलाई की, बताइए? यस, क्या दो चीजें बताई थी एल्वियोलाई की, बताइए? चलिए, एल्वियोलाई की कौन सी दो पार्ट्स बताई मैंने आपको? दो प्रॉपर्टीज बताई थी. चलिए, गुड अभिजी, गुड. एक एल्वियोलाई को मैंने बोला था थिन होता है, और दूसरा पार्ट, दूसरा गुड प्रतीक्षा दास. दूसरा क्या बताया था? सरफेस एरिया ज्यादा होना है. तीसरा पार्ट बताती हूं अभी मैं आपको, तीसरा पार्ट बताती हूं. सो एक मैंने आपको बताया था कि एल्वियोलाई बहुत थिन होगा, बताया था नहीं बताया था? और दूसरा आपको बोला था सरफेस एरिया बहुत ज्यादा होगा. अब मुझे बस इतना बताओ कि एल्वियोलाई जो है वो ऐसा रहना चाहिए कि एल्वियोलाई ऐसा हो जाए. इसको ए बोल देते हैं, इसको बी. एल्वियोलाई कैसा होना चाहिए? ए जैसा होना चाहिए कि बी जैसा, बताओ? एल्वियोलाई ए जैसा होना चाहिए कि बी जैसा? चलिए, गुड वन, गुड वन. मतलब एल्वियोलाई को हमेशा फूला हुआ रहना चाहिए. एल्वियोलाई शुड ऑलवेज बी इन्फ्लेटेड, फूला हुआ रहना चाहिए. यस, दिस हैपन्स. ये नहीं, ये तो पिचका हुआ एल्वियोलाई, यहां तो गैस एक्सचेंज ही नहीं होगा. नो, एल्वियोलाई हमेशा फूला हुआ रहना चाहिए. जो वेरी गुड नज़मा आल नज़िश आल असलम. तो ये फूला हुआ कैसे रहता है? बिकॉज ऑफ लेसिथिन. लिखिए, ये एम्स के एग्जाम में आ सकता है. लेसिथिन इज अ सर्फैक्टेंट. क्या है लेसिथिन? सर्फैक्टेंट. इट डिक्रीजेस सरफेस टेंशन. क्या करेगा? एमसीक्यू का फेवरेट क्वेश्चन है. लेसिथिन सरफेस टेंशन को कम करेगा. लिखो, लेसिथिन फॉस्फोलिपिड्स का बना होता है, सरफेस टेंशन को कम करता है, एक पल्मोनरी सर्फैक्टेंट है, राइट? खान किलर, तुम पूछ क्या रहे हो बेटा? यस, सरफेस एरिया को कम करता है, जिसकी वजह से वो हमेशा इन्फ्लेटेड रहता है. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है. एनी डाउट्स? डिफ्यूजन ऑफ O2 एंड CO2 बिटवीन ब्लड एंड टिश्यूज. तो ब्लड जो है वो जाएगा आर्टरी में, आर्टरी से कहां जाएगा? अगले पेज पे करते हैं चलो इसको. यस, सो ब्लड क्या करेगा? वो जाएगा एओर्टा में, वहां से जाएगा आर्टरी में, आर्टरी से जाएगा आर्टेरियोल में, वहां से जाएगा कैपिलरी में, कैपिलरी से जाएगा वेन्यूल में, वेन्यूल से जाएगा वेन में, वहां से जाएगा सुपीरियर वीना केवा, इंफीरियर वीना केवा से हार्ट से एओर्टा. डन? तो यहां पे क्या होता है? एक्सचेंज. क्यों? क्यों? क्यों कैपिलरी में एक्सचेंज होता है? यस, क्योंकि कैपिलरी क्या भी दो सेम प्रॉपर्टी है, थिन और लार्ज सरफेस एरिया. तो यहां से क्या बाहर जाएगा?
CO2 will come back and O2 will go out. CO2 वेन्यूल में जा रहा है. तो ये वाला ब्लड क्या कहलाता है? ऑक्सीजनेटेड. इसके अंदर ऑक्सीजन ज्यादा है और CO2 कम है. और ये वाला ब्लड क्या कहलाता है? डीऑक्सीजनेटेड. इसके पास ऑक्सीजन कम है और CO2 ज्यादा है. एनी डाउट्स? इसकी कवरिंग को क्या कहते हैं? MCQ. इसकी कवरिंग को क्या कहते हैं? एंडोथीलियम. इसकी कवरिंग को क्या कहते हैं? एंडोथीलियम. इज दैट क्लियर? राइट. उसके पास सरफेस एरिया बहुत ज्यादा होता है, बहुत थिन होता है. तो अगर मुझे आप लोगों को दोबारा समझाना है तो लंग से जा रहा है हार्ट में, हार्ट ऑक्सीजनेटेड ब्लड को पंप कर रहा है वहां से आर्टरी में, आर्टरी से आर्टेरियोल में, आर्टेरियोल से कैपिलरी में, कैपिलरी से टिश्यू में ऑक्सीजन गया, CO2 वापस आया. तो कैपिलरी बन गई वेन्यूल, वेन एंड फाइनली सुपीरियर वीना केवा एंड इंफीरियर वीना केवा. डन? एनी डाउट्स? और इसकी कवरिंग को क्या कहते हैं? कैपिलरी की कवरिंग का नाम होता है एंडोथीलियम. कैपिलरी का भी सरफेस एरिया बहुत ज्यादा होता है और ये बहुत थिन होती है एंडोथीलियम, ताकि वो एक्सचेंज करवा सके. एनी डाउट्स? ओके नंद कुमार, ठीक है. अब मुझे आपको एक और बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट करनी है, बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट. आपकी अगली क्लास है, आज है थर्सडे, है ना, 20, तो आपकी क्लास 22 को है. 22 को है आपकी क्लास? यस और नो? वेन्यूल इज वेन्स के बाद. योर नेक्स्ट क्लास विद मी इज ऑन 22nd. यस. आज तो 20 है ना, अगली क्लास शुड आई टेक अ टेस्ट ऑन डाइजेस्टिव? पढ़कर आओगे? क्लास टेस्ट. क्लास टेस्ट कल जेनेटिक्स टेस्ट. यस, हैप्पी? फर्स्ट क्लास टेस्ट. I will see the toppers. Done? Toppers will receive special gifts. Gift hampers for toppers of first class test. Okay? Yes? Okay. अब एक चीज और. अब जो टेस्ट होगा उसमें एनसीईआरटी तो आएगी ही, प्लस ताकि इस पे हम क्या कर सकें, डन, हैप्पी? Happy, happy, happy. More than a lot of extra. Yes. ताकि हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम ऑसम प्रिपेयर हो जाए. Done? Yes. टेस्ट कैसा होगा? राइट. टेस्ट कैसा होगा? लाइव होगा. आंसर कैसे दोगे? कमेंट सेक्शन में दोगे, ठीक है. तो इसीलिए यहां पे होगा
फास्टेस्ट फिंगर फर्स्ट और कमेंट सेक्शन को रीड करके मेरे को पता चल जाएगा टॉपर कौन है. डन. टॉपर कौन होगा जिसने मैक्सिमम करेक्ट दिए. डन. यस. और इसको मिलेगा स्पेशल मटेरियल फ्रॉम माय साइड. कुछ तो मिलेगा. डन. यस. अब लास्ट चीज, क्या आप गूगल करके या बुक पढ़ के, बुक से चीटिंग करके फास्टेस्ट फिंगर कर सकते हो? कैन यू डू फास्टेस्ट फिंगर बुक से चीटिंग करके, गूगल करके? नो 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 नो. यस. मतलब आप जब तक गूगल करोगे कोई आंसर टाइप कर देगा, आप जब तक बुक के पन्ने पलटोगे कोई आंसर टाइप कर देगा. सो इसीलिए टेस्ट बहुत ही जेन्युइन होगा क्योंकि 1000 स्टूडेंट्स हैं, तो कोई ना कोई तो फास्टेस्ट फिंगर कर ही देगा. डन. यस एवरीबॉडी. ओके. सो टेस्ट विल बी ऑन 22nd का क्लास. क्लास का टाइम हो सकता है थोड़ा चेंज हो जाए. क्या पता 12 बजे हो, क्या पता है 1:30 को हो, या क्या पता 3 o'clock हो. ठीक है. इसीलिए प्लीज फॉलो ताकि आपको मैसेज आ जाए. इज दैट क्लियर? डन. प्लीज फॉलो ताकि आप लोगों को मैसेज आ जाए. यस. ओके. वी विल ट्राई एंड डू एटलीस्ट 1 last thing. बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का वेबिनार है टुमारो ऑन 'Webinar, you have to find out, right? I'll see you in the next class. That is test. Don't forget. Bye, guys.